अगर आपके भी फ़ोन का वॉल्यूम ख़राब हो गया है तो आप उसे 200% गुना तक इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है, यहाँ पे लिख देना सर्च में इंक्रीज़ हाई वॉल्यूम। यहीं से ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है, ये इंक्रीज़ हाई वॉल्यूम ऐप को। उसके बाद क्या करना है, सिंपल सा इसे ओपन करोगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे 200 गुना 300 गुना % तक आप यहाँ पे वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर सकते हो। पर्सनली मेरे फ़ोन के लिए मैं यही ऐप यूज़ करता हूँ, काफ़ी अच्छा ऐप है। वीडियो पसंद वीडियो को